डायनासोर की जो संतानें बच गईं, उनसे चिड़ियाएं विकसित हुईं। कबूतर और दूसरी चिड़ियाएं अपना रास्ता तलाश करने में बहुत माहिर होती हैं। बिना भटके वे हजारों किलोमीटर का रास्ता तय कर लेती हैं। मगर कैसे? एक तो शायद वे रास्ते को पहचान लेती हैं, जैसे कि नदियों, पहाड़ों और तारों को। माइग्रेशन करने वाली कुछ चिड़ियाएं कुछ खास खुशबू से भी रास्ता याद रखती हैं। चिड़ियों के शरीर में एक कंपास भी होता है। इससे उनको पृथ्वी की मैग्नेटिक फील्ड का पता चल जाता है। उनका दिमाग मैग्नेटिक डेटा को उसी तरह से प्रोसेस करता है जैसे हम विजुअल डेटा को करते हैं। इसी फील्ड से उनको उत्तर और दक्षिण दिशा का पता चल जाता है।